We'll be first starting with the MCQs today because bache, you people, I don't know whosoever have been attending the lectures, last lectures, the whole week we have just revised about the human reproduction, the various aspects of it. And so today we are going to discuss the questions followed after this, right? As I already told you at in your paper that you will be getting the different kinds of the MCQs. The different kinds of the MCQs will be simple, chapter-based, your content-based, right, theory-based. And also, you will be having your MCQs based upon the case studies as well as the case study questions you will be getting. Also, you will be getting the assertion reasons. Okay? So, these are the mainly the points where the students may lose their marks accordingly. So, these type of the questions will also be added to it. Now, we have already completed all the revision portion of this chapter. So today I'm just directly starting with the MCQs of this. That is all the multiple choice questions. Then we'll come to the case base as well as assertion reason. But from this chapter, that is the human reproduction. Okay. Any question if you have, you can ask me right now. But I have all discussed the various aspects of the spermatogenesis, oogenesis, the gamete structures, their transfer, their fertilization and not fertilizing, menstrual cycle. So all the things we have already completed. Last topic which I completed was the menstrual cycle, the graph, which is there in your NCERT. Anything you want to ask or shall I start with this discussion of the MCQs directly? Anji. Shall I start with the MCQs discussion? Okay. So I'll be sharing the screen with you. Just you tell me if you are able to have a look on that. Okay. Anji beta, this is visible. Is this visible? Okay. So firstly, a few of the MCQs we'll be doing, and then I'll be starting with the next. That is, you will give me the answers for this, right? And then we'll be shifting to the case-based questions and also the assertion reason questions from the same chapter. Okay. Just a minute. Anji. So this is the first question. Ovulation in the human female normally takes place during the menstrual cycle at the mind secretory phase, just before the end of the secretory phase, or at the beginning of the proliferative phase, or at the end of the proliferative phase. Anji, when does the ovulation in the human female takes place in the menstrual cycle? Yes. Raise your hands. Yashika, Mankirat, Mayank, Tushar. Yes, Tushar. Anji. Mem D. That is the end of the proliferative phase. Yes, right. Anjipin. So this is the answer. That is at the end of the proliferative phase. Very good. Put down your hand after the question's answer. Next is, after ovulation, Graafian follicle regresses into. Anji. Corpus atricia, corpus callosum, corpus luteum, corpus albicans. After ovulation, just after ovulation, the follicle regresses into again Tushar. What about the others? Corpus luteum. Anji, Yashika, what do you say? Corpus luteum. Corpus luteum, that is C answer, correct. Very good. Now the next is the third question. Okay. This is immediately after ovulation. The mammalian egg is covered by a membrane known as chorion, zona pellucida, corona radiata, or vitelline membrane. Now see, this is a question which is having all the layers around the egg cell only. But the question is immediately after ovulation. What will be the membrane around it, around the mammalian egg? Yes, raise your hand. Yes, Yashika. Corona radiata. Is it corona radiata? Okay. Zona pellucida. Why not zona pellucida? Answer is correct, corona radiata, but why not zona pellucida? Because that is a thin lining which is already present as a membranous covering around the egg cell. Okay. And that is also, it has a significant polar bodies which are trapped within the perivitelline space within it. है ना, हम लोगों ने किया था ना perivitelline space, अगर आपने मेरे revision lectures भी देखे हैं तो उसमें, so perivitelline space is already there
And among us that there is this layer has already trapped both of those polar bodies. And so zona pellucida is already along with it. And after that, when this is further the membrane which will be generated after the ovulation ova comes out, then it will be the corona radiator, right? Good. Next question. Sometimes the answer blinks too quickly here. Just a minute. Have to scroll down very slowly. Okay, which of the following events is correctly matched with the time period in a normal menstrual cycle? Release of the egg, fifth day. Endometrium regenerates, 5 to 10 days. Endometrium secretes nutrients for implantation, 11 to 18 days. Rise in progesterone level, 1 to 15 days. Anji. Mankira ji, you also tell the answers. What is here? Which is a correct match of the time period along with the normal menstrual cycle? Changes, events that taking place in the menstrual cycle. C, no, C. Is it C? Yes, ma'am. What is wrong in the other three? Yes. Ma'am, release of ma'am 3 to 5 days mein to bleeding hoti hai, to release of egg ye option to wrong ho jayega. Haan ji, very good. Release of egg takes place at which day? Wo hoga 14th day pe. Yes, 14th day. Okay. Next, endometrium regenerates. Is it correct? Regeneration, 5 to 10 days. Regenerate ovulation के बाद होगा ना? Ovulation के बाद होगा regenerate जब भी bleeding खत्म हो जाएगा. First 5 days are meant for the bleeding period. Then after that there is a फिर वो टिश्यू नीचे डाउन होता है, फिर उसके बाद वो अप मतलब दोबारा रीबिल्ड होना शुरू हो जाएगा, ऐसा. पर आपका आंसर गलत है. एंडोमेट्रियम रीजनरेट्स इज 5 to 10 days. इट स्टार्ट्स रीजनरेटिंग. हैव यू गॉट योर एनसीईआरटी बुक इन योर हैंड? आई शैल ओपन दैट इम्प्लांटेशन हियर, जस्ट वेट फॉर अ मिनट. व्हाट वाज दैट? मेंस्ट्रुअल साइकिल ना. आई एम जस्ट शोइंग यू द chart again because I discussed that on Saturday. I think you people have not seen that particular video. This is your image. Okay, just a second beta. Haan ji. So this is the image na. So for this, if you can see, there is for the first 5 days. देखो सबसे पहले वाले में सिर्फ यहाँ पे फोर्थ डे तक की जो लाइन लगी है मेंस्ट्रुएशन की, यू कैन सी एक्सट्रीम लेफ्ट में जहाँ ग्राफ स्टार्ट होता है वहां तक ब्लीडिंग है. उसके बाद ये रीजनरेशन शुरू हो गया ना, एंड उसके बाद तो ये प्रॉपर हेल्दी रीजनरेटेड एंडोमेट्रियम तैयार है 14th डे के बाद. कैन यू सी? यस मनकीरत जी. थर्ड ऑप्शन क्या थी? थर्ड ऑप्शन वाज एंडोमेट्रियम सिक्रेट्स न्यूट्रिएंट्स फॉर इम्प्लांटेशन ऑन द 11th टू 18th डे. जब 14th डे में ओव्यूलेशन होना है तो वो पहले ही क्यों स्टार्ट करेगा अपना न्यूट्रिएंट सिक्रेट करना फॉर द इम्प्लांटेशन? दैट इज ऑल्सो रॉन्ग. देन इज राइज इन प्रोजेस्ट्रॉन लेवल इन द 1 to 15 days. ये भी देखो, राइज इन प्रोजेस्ट्रॉन लेवल 1 to 15 days में प्रोजेस्ट्रॉन का है, वो तो नीचे है, ब्लू लाइन सबसे नीचे है. एस्ट्रोजन ज्यादा होता है, उसके बाद एस्ट्रोजन डाउनफॉल करेगा तो प्रोजेस्ट्रॉन राइज अप करेगा. सही है बेटा ये वाला क्वेश्चन? ये वाला मैंने उस दिन ऑलमोस्ट यार हाफ द पीरियड मैंने ये वाला पूरा चार्ट डिस्कस किया था ऑन सैटरडे. एंड दिस इज द चार्ट विच इज वेरी वेरी इंपॉर्टेंट. दिस क्वेश्चन रिलेटेड विद दिस चार्ट विल बी डेफिनेटली देयर. इट कैन बी इन द फॉर्म ऑफ अ केस बेस्ड स्टडी क्वेश्चन. केस बेस्ड जो क्वेश्चन है ना, मैंने जो बोर्ड पे लिखे थे वो क्वेश्चन ऐसे नहीं है कि वो सिंगल क्वेश्चन होगा, सिंगल कहानी का सिंगल क्वेश्चन. नो, दिस इज वन स्टोरी रिलेटेड विद द नंबर ऑफ द क्वेश्चंस फॉलोड आफ्टर इट. ठीक है, दैट विल बी 4 to 5 क्वेश्चंस. हो सकता है उसी स्टोरी में से, उसी जो केस को आपको मतलब डील किया गया है उसी में से नियरली यू कैन से
3 to 4 क्वेश्चंस तो खैर आने ही है, 5 क्वेश्चंस तो आने ही है केस बेस में, लेकिन वहीं पे assertion reason भी आ सकता है along with the theoretical answers, यहाँ पे assertion reason भी आ सकता है केस बेस में, तो ये वाला चार्ट उसके लिए बहुत इंपॉर्टेंट है. यू हैव टू कीप दिस चार्ट फुली इन योर माइंड. ये थोड़ा सा डिफरेंट है आपकी एनसीईआरटी से जो अभी ओपन हुआ है मेरे पास ये वाला. दिस इज अ बिट डिफरेंट बिकॉज हेयर यू कैन सी द फॉलिकुलर डेवलपमेंट, दैट इज द ओवेरियन इवेंट्स सबसे टॉप लेवल पे दिए हैं, और ये चारों हॉर्मोन्स इकट्ठे कर दिए हैं इन्होंने बीच में विद द डिफरेंट कलर लाइन्स, पिट्यूटरी हॉर्मोन्स एज वेल एज ओवेरियन हॉर्मोन्स, एंड लास्ट इज द यूट्राइन इवेंट्स जो आपकी बुक में लिखा है, दैट इज द एंडोमेट्रियल साइकिल. तो ये सारी चीजें आपको कोलिंग करनी पड़ेंगी, ठीक है, और अपने माइंड में लिंक्ड फॉर्म में रखनी पड़ेंगी एट व्हाट डे व्हाट इज हैपनिंग, ठीक है, ऑल दीज इवेंट्स. ये जो पिछला आपने क्वेश्चन भी किया, ये भी दिस वन सेकंड नहीं सेकंड वाला क्वेश्चन जो किया कॉर्पस रूटियम, ये तो चलो आपको थ्योरेटिकली भी पता होता है, लेकिन अदरवाइज दिस कैन अगेन बी आंसर्ड फ्रॉम दैट पर्टिकुलर चार्ट ओनली, ठीक है. सो यू शुड कीप दिस चार्ट इन योर माइंड फॉर ऑल फॉर गिविंग ऑल द आंसर्स, राइट. ओके, कमिंग टू दैट. हाँ जी, अगर यहाँ पे राइज इन एस्ट्रोजन लेवल होता 1 to 15 डेज में तो वो भी गलत होती स्टेटमेंट. वो सही होता, राइज इन नहीं है वहां पे, राइज नहीं आएगा, वो राइज आएगा फिर लास्ट डेज में सिर्फ राइज आएगा. ये देखो राइज नहीं है वो, दैट इज द लेवल इज मोर, द राइज यू कैन से स्टार्ट्स फ्रॉम 6th डे अप्रोक्सीमेटली, है ना. Otherwise, the normal average secretion of the estrogen was more than the progesterone. But rise is there from 6th to, कौन सा डे है ये? 12th डे. पीक बना है जहाँ येलो लाइन का, LH surge के ऊपर, उससे पहले देखो, है ना? उसके बाद फॉल आना शुरू हो गया. फेयर हुआ? आपको आंसर में भी इसी तरह से लिख के देंगे, जैसे यहाँ पे लिखा ना rise in progesterone level, that is wrong. Rise in estrogen level from 6th to 12th day. ये लिखते तो सही थे. Got it, Mandirat? Yes, ma'am. Okay. Next is, if mammalian ovum fails to get fertilized, which one of the following is unlikely to happen? This is corpus luteum will disintegrate. Will this happen or not? Batao, isme answer kya aayega ABCD mein? If the mammalian ovum fails to get fertilized, which one of the following is unlikely to happen? Corpus luteum will disintegrate, progesterone secretion rapidly declines, estrogen secretion increases, primary follicle starts developing. अगर ये fertilize नहीं हुआ है, यानी कि menstruation हो रही है ना, तो fertilization नहीं हो रही है, mammalian ova की fertilization नहीं हुई है, तो इनमें से क्या होगा after ovulation? अब हमें जाना है after ovulation changes में. After ovulation में देखो corpus luteum will disintegrate. Corpus luteum ने तो करना ही है, आगे disintegrate होना ही है, वो तो जाना ही है, ठीक है. Which one of the following is unlikely to happen? जो नहीं होने वाला है वो बता रहे हैं. Progesterone secretion rapidly declines. Progesterone की decline करती है कि estrogen की? Estrogen की decline करती है, progesterone की बढ़ती है. ये देखो येलो लाइन नीचे जा रहा है, ब्लू लाइन ऊपर जा रहा है ना, ये भी रॉन्ग हो गया. फिर है एस्ट्रोजन सिक्रीशन इंक्रीजेस, एस्ट्रोजन सिक्रीशन इंक्रीजेस, यस. ये देखो सबसे नीचे पहले देखो 14th लाइन में मिडल लाइन है ओव्यूलेशन वाला, है ना, उसके साथ साथ येलो लाइन डिक्लाइनिंग में है, पहले 12वें दिन से शुरू हो गया जो 12th डे से, अब ये ऑलमोस्ट 15th डे तक खत्म हो गया, जब तक ओव्यूलेशन हो गया नीचे है, बिल्कुल बॉटम पे है येलो लाइन. अगेन द एस्ट्रोजन लेवल इज राइजिंग अप, दैट इज अ बिट ट्रू, है ना. देन इज प्राइमरी फॉलिकल स्टार्ट्स डेवलपिंग, क्या प्राइमरी फॉलिकल्स डेवलप होंगे इसके बाद ओव्यूलेशन के बाद? हाँ ये भी होंगे. सो दिस इज आंसर इज एस्ट्रोजन सिक्रीशन इंक्रीजेस. क्वेश्चन इज इफ मैमेलियन ओवम फेल्स टू गेट फर्टिलाइज्ड व्हिच वन ऑफ द फॉलोइंग इज अनलाइकली, अनलाइकली व्हाट टू हैपन. तो ये तो होना है, एस्ट्रोजन सिक्रीशन इंक्रीज तो होना है, लाइकली टू हैपन होना चाहिए, यहाँ पे अनलाइकली नहीं होना चाहिए क्योंकि बाकी तीन तो गलत हो रहे हैं. हाँ जी, एम आई राइट? तुषार, यशिका, मयंक, मनकीरत एंड दोज हु आर प्रेजेंट, आर यू गेटिंग इट? कॉर्पस ल्यूटियम भी तो डीजनरेट करेगा ना? हाँ वही तो मैं कह रही हूँ, वो तो करेगा, लेकिन वो इमीडिएटली आफ्टर इट फेल्स टू फर्टिलाइज, मतलब इमीडिएटली आफ्टर ओव्यूलेशन नहीं है ना, वो तो ओव्यूलेशन के बाद पहले कॉर्पस ल्यूटियम बनेगा, डिसइंटीग्रेट तो बाद में करेगा.
अनलाइकली लिखा है पर अनलाइकली की जगह यहाँ लाइकली वर्ड आना चाहिए विच इज गोइंग टू लाइकली टू हैपन, है ना, सही है कि नहीं? यस टेल मी द क्वेश्चन इज आई गेस क्वेश्चन आंसर इज नॉट गेटिंग मैच. संजीत तुषार बोलो, अनम्यूट योरसेल्फ. बच्चे मैम मेरे हिसाब से मैम सही है मैम ये आंसर. कैसे मैम? हमारे ना कोचिंग में मुझे बताया था ये वाला, डिस्कस किया था ये क्वेश्चन. हाँ तो बताओ ना मुझे कैसे फिर सही है. मैम इसमें कहा था कि ना जब ओवम फर्टिलाइज नहीं होता ना तब प्रोजेस्टेरोन की जो एंडोमेट्रियम होता ना उसको वो, उसमें जो कॉन्ट्रैक्शन होती है वो रोकता है प्रोजेस्टेरोन. तो ना जब वो ओवम फर्टिलाइज नहीं होता ना तब वो प्रोजेस्टेरोन मैम डिक्लाइन हो जाता है और ना एंडोमीटर में कॉन्ट्रैक्शन स्टार्ट हो जाती है, उस बाद मेंस्ट्रुएशन हो जाती है. तो मैम कहते बी बी आंसर नहीं हो सकता क्योंकि बी आंसर तो रैपिडली डिक्लाइन होता है उसमें. हाँ तो ये तो मैं कह रही हूँ, देखो ये लूटियम ने भी डिसइंटीग्रेट करना है, रैपिडली डिक्लाइनेशन भी आना है, प्रोजेस्टेरोन का प्राइमरी फॉलिकल भी स्टार्ट डेवलप होने शुरू हो ही जाने, मतलब बाद में से जैसे ए थोड़ी देर बाद शुरू हो रहा है डी भी शुरू हो ही जाएगा. पर जो मैम वो जब वो ओवम फर्टिलाइज नहीं होगा तब वो आपने कहा प्राइमरी फॉलिकल भी स्टार्ट डेवलपिंग होगा तो फिर FSH की कंसंट्रेशन बढ़ेगी तब. हाँ तो उसी टाइम नहीं होंगे लेकिन थोड़े समय में हो जाएंगे ना, थोड़ी देर बाद होंगे. पर ये तो उसी समय हो रहा है ना जो थर्ड आंसर इसने दिया है क्वेश्चन में. उससे पूछा अनलाइकली टू हैपन, अनलाइकली लिखा है आगे तो लिखा नहीं है, टू हैपन ही होगा वैसे. पर यहाँ एस्ट्रोजन सेक्रेशन आंसर दे रहा है, पर एस्ट्रोजन सेक्रेशन तो इंक्रीज हो रहा है इमीडिएटली आफ्टर ओव्यूलेशन. ये देखो यहाँ पे इस चार्ट में देखो, अगर ओव्यूलेशन 14 डे का ब्लैक लाइन है खत्म हो रहा है, उसके साथ साथ येलो लाइन एस्ट्रोजन का पहले डिक्रीज हुआ फिर इमीडिएट इंक्रीज भी हो रहा है, तो वो तो राइज कर रहा है ना. ये तो मैं कह रही हूँ विच इज लाइकली टू हैपन इमीडिएटली आफ्टर दिस इफ गेट्स अनफर्टिलाइज्ड देन इट इज थर्ड आई गेस. तो ये आंसर होना चाहिए लाइकली टू हैपन में, अनलाइकली टू हैपन में नहीं होना चाहिए. मैं ये कह रही हूँ, बाकी इफ इट इज यू कैन प्लीज चेक इट इफ दिस क्वेश्चन हैज बीन डिस्कस्ड इन योर क्लास ऑल्सो, देन यू कैन डिस्कस दिस whether this word was unlikely or likely to happen. Okay ma'am, aaj kar lunga. ye ek bar dobara confirm karo tabhi hamara ye thoda doubt jo hai wo clarify hoga. so this should be there, right? okay, next is a human female reaches menopause around the age of 50 years, 15 years, 70 years, 25 years. this is easy. yes. 50 years. on an average it is 45 to 50 years, but nowadays it has been marked as 40 to 45 years. okay. So it can also be from 40 to 45 years as a new cancer criteria. So this is the next question. A reaction of granules content which harden the zona pellucida and ensures sure block to polyspermy is. What is the reaction to the granular content which hardens the zona pellucida? Yes, Tushar. Yes. MB, cortical reaction. Cortical reaction. Cortical reaction takes place and hence there will be the change, that is the zona pellucida transforms, it gets transformed and hence it shows the you can say blockage to the many of the male gametes to come inside, right? That is for the fertilization further, that is called as a cortical reaction. Okay, which part of the sperm plays an important role in penetrating the egg membrane? Acrosome. Yes, that is acrosome is the present at the head of the male gamete. ठीक है. In oocyte secondary maturation occurs in oocyte secondary maturation occurs in which part of the body? Reproductive system, that is ovary, in the abdominal cavity, fallopian tube or the uterus. It is a secondary oocyte. This is the concept of your oogenesis. Oogenesis में जहाँ हम पढ़ते हैं secondary oocyte, फिर उसके बाद ovum produce होता है. So that all takes place where? In the फिलोपियन ट्यूब. मैच्योरेशन पूछा उसने ऊसाइट का यानी कि ओवा का बनना, सो वो फिलोपियन ट्यूब में होगा. ठीक है. नेक्स्ट इज बिसाइड्स एक्टिवेटिंग द एग अनदर रोल ऑफ द स्पर्म इज टू कैरी टू एग. व्हाट इज दिस? बिसाइड्स एक्टिवेटिंग द एग अनदर रोल ऑफ अ स्पर्म इज टू कैरी टू एग. अच्छा एग के किस पार्ट पे लेके जाने का है? बिसाइड्स एक्टिवेटिंग द एग, एग को कैरी माइटोकॉन्ड्रिया आरएनए में डीएनए में माइटोकॉन्ड्रिया में राइबोसोम्स तक कहाँ तक लेके जाना है?
मेल गैमेट को, एग को एक्टिवेट तो करना ही है एक काम, लेकिन दूसरा स्पर्म को कहाँ तक लेके जाना है, टू द आरएनए, टू द माइटोकॉन्ड्रिया, टू द डीएनए और टू द राइबोसोम्स, इज टू कैरी टू एग डीएनए। डीएनए मींस इट्स जेनेटिक कंटेंट, ठीक है, सो दैट इज द डीएनए तक लेके जाता है एग के डीएनए तक, राइट। सो 10 of the MCQs, I think they are more than enough for today. Now I'm going to discuss these questions. These are the case-based questions, paragraph-based questions, if you can see here. So this is the case-based or the passage-based questions, human reproduction based. And this you can find easily from your internet as well, right? So if you want to study more on these questions, because there are numerous of the questions in this, and we'll be just discussing a few because of the time. And then we'll continue for tomorrow, right? And beta, also one thing, that your revision test schedule has been given to you people in your class groups. And the revision test, they start by this Thursday. So your very first revision test, that is of the three chapters of unit one, that is one is human reproduction, second is sexual reproduction in flowering plants. I have discussed both. And one is left, that is a chapter number four, that is a reproductive health. So tomorrow I will be starting with the reproductive health discussion. The revision, and then on Friday you will be having the test for this, right? First we'll finish chapter number four's discussion, and then we will continue with the same type of the questions, passage based, and then the assertion reasons along with it, along with the MCQs. ठीक है, एक दिन हम फिर से ऐसे ही करेंगे revise questions को, लेकिन अभी के लिए कल हम शुरू करेंगे chapter four. And on this week's Friday only you will be getting your first revision test. Okay, this week's Friday only. Right, पहले तीन चैप्टर, एंड इट इज कंपल्सरी फॉर ऑल द स्टूडेंट्स टू अटेम्प्ट दैट टेस्ट, ओके, अदरवाइज यू विल बी गिविंग अ रिटन एप्लीकेशन इफ यू आर नॉट गिविंग मी द टेस्ट, राइट, ओके, रीड द फॉलोइंग एंड आंसर द फॉलोइंग क्वेश्चंस, नंबर 1 टू 5 क्वेश्चंस, यहाँ ऑप्शन है लेकिन आपके इंटरनल पेपर्स में नहीं आती है. ह्यूमन मेल रिप्रोडक्टिव सिस्टम कंप्राइजेस ऑफ अ पेयर ऑफ टेस्टिस, प्राइमरी सेक्स ऑर्गन्स एसोसिएटेड विद द फॉर्मेशन ऑफ द गैमेट्स एंड द प्रोडक्शन ऑफ द सेक्स हार्मोन, स्टडी द गिवन फिगर ऑफ द ह्यूमन मेल रिप्रोडक्टिव सिस्टम एंड आंसर द फॉलोइंग क्वेश्चंस. Which of the following is correct for level part P? What is P? P kya hai? P is retrotestis, which transports the sperm to outside. P is epididymis, which secretes fluid that nourishes the sperm. P is epididymis, that carries sperm and secretion of the seminal vesicle. P is retrotestis, which lies along inner side of each testis and stores the sperm. Yes, tell me. C part. C. मैम बी होगा कि नहीं? बी होगा, चलो कंट्रोवर्शियल आंसर है पी, मैम क्योंकि सी तो मैम रेटिनोटेस्टिस में होता है ना. एक मिनट, पी इज एपिडिडिमिस व्हिच सीक्रेट्स फ्लूइड दैट नरिशेस द स्पर्म्स, एंड पी इज एपिडिडिमिस दैट कैरीज द स्पर्म्स एंड सीक्रेशन ऑफ सेमिनल वेसिकल. इज दिस एपिडिडिमिस गोइंग टू गिव यू द सीक्रेशन ऑफ द सेमिनल वेसिकल टू द मेल गैमेट्स? Yes, Mangeera ji. No, na. Oh, nahi nahi. ठीक है. B answer. B answer आएगा. So this is the B answer. Epididymis, which secretes a fluid that nourishes the sperm. Second is identify the correct match. Match correct करो. हाँ जी, ढूंढो इसमें. फटाफट से. Q is vasa efferentia. Then S is M A. हाँ जी. M A. क्या कह रहे हो? ए क्यू इज वासा एफरेंशिया, एस इज सेमिनल वेसिकल, ये रॉन्ग है. करेक्टली मैच लिखा ना? हाँ करेक्ट लेवल, हाँ करेक्टली मैच पेयर बताना है ना. ये क्या है? एक ही क्वेश्चन है. हाँ बोलो. आर इज एजेकुलेटरी डक्ट एंड टी इज कॉपर्स ग्लैंड. टी इज कॉपर्स ग्लैंड और नॉट TRS में इंटरचेंज कर दिया उन्होंने है ना? Yes, sir. Q is vasa efferentia नहीं है, deference है. R ejaculatory duct है. S bulbourethral है. और T seminal vesicle है. तो R हमारा सही है. Ejaculatory duct. Q कैसे बोला आपने? Q क्यों बोला था? वासा. मैम मैंने वासा डिफरेंशिया पढ़ लिया था, सॉरी सर. डिफरेंशिया पढ़ लिया था, मेरे को कंफ्यूज कर दिया.
अच्छा विच स्टेटमेंट इज इनकरेक्ट फॉर क्यू? क्यू क्या है? क्यू इज डिफरेंस. ओके इट कैरीज स्पर्मेटोजोआ फ्रॉम एपिडाइडमिस टू जैकुलेटरी डक्ट विच इज इनकरेक्ट. क्यू आर ओनली टू इन नंबर. इट अराइजेस फ्रॉम रेटेटेसिस. इट कॉन्स्टिट्यूट्स मेल सेक्स एक्सेसरी डक्ट्स. हाँ जी सी होगा. सी आएगा क्यों? क्योंकि वो एपिडिडिमस से अराइज करती है. एपिडिडिमस से अराइज करती है ना कि रेटेटेसिस से. एपिडिडिमस का कौन सा पार्ट? मैम उसका टेल पार्ट. टेल पार्ट फॉर द एपिडिडिमस है ना. व्हिच स्ट्रक्चर पासेस थ्रू द प्रोस्टेट ग्लैंड एंड कैरीज स्पर्म्स एंड सेक्रीशन ऑफ सेमिनल वेसिकल? व्हिच स्ट्रक्चर कैरीज थ्रू द पासेस थ्रू द प्रोस्टेट ग्लैंड एंड कैरीज स्पर्म्स एंड सेक्रीशन ऑफ द सेमिनल वेसिकल? कौन सा करता है? पीआरएसटी में से. हाँ जी बताओ. आर इज इजैकुलेटरी डक्ट. इजैकुलेटरी डक्ट ही लेगी ना. पास करती है प्रोस्टेट ग्लैंड से और मेल गैमेट्स भी कैरी करती है और सेक्रीशंस भी कैरी करती है. अभी हमने बोला ना ये सेकंड वाले में आर इज करेक्ट. सॉरी बी वाला करेक्ट है. हाँ जी ओके नोट. यस ओके. हाँ जी नेक्स्ट इज असर्शन रीजन. म्यूकस प्रेजेंट इन सेक्रीशन ऑफ बल्बो यूरेथ्रल ग्लैंड डिक्रीजेस द नंबर ऑफ स्पर्म्स डैमेज ड्यूरिंग इजैकुलेशन. रीजन म्यूकस लुब्रिकेट्स. म्यूकस लुब्रिकेट्स एंड पहले ये पहले वाला बताओ असर्शन ट्रू है कि नहीं है? नो मैम. फॉल्स है? यस मैम. मैम क्योंकि ये तो मैम प्रोस्टेट ग्लैंड के सेक्रीशन का काम होता है. डिक्रीजेस द नंबर ऑफ स्पर्म्स डैमेज ड्यूरिंग इजैकुलेशन. ये प्रोस्टेट ग्लैंड करता है पक्का? यस मैम. यस मैम प्रोस्टेट ग्लैंड और उसमें सेमिनल वेसिकल की दो सेक्रीशन. सेमिनल तो बेटा न्यूट्रिशन के लिए होता है ना. म्यूकस प्रेजेंट बीच में मैम उसमें बोल उसमें निकलता है ना मैम वो फिब्रिन निकलता है वो सारा कुछ. कंफर्म इट. आई डोंट थिंक सो. कंफर्म इट. कंफर्म इट. This is the copper. Okay, ma'am. This is the copper's gland decreasing the number of the sperms damaged during ejaculation. Copper's gland ही करता है उसकी help की जो number of gametes हैं वो damage ना हो during the ejaculation. बाकी देख लेना एक बार copper's gland ही होता है. Reason सही है कि नहीं? अगर आपका ये पहला वाला गलत है according to Tushar, what is the answer? Reason correct है कि नहीं? ये देखो mucus lubricates the end of penis and lining of the urethra. Correct है? Yes, ma'am. अगर ये दोनों करेक्ट है सॉरी पहला वाला रॉन्ग है दूसरा करेक्ट है फिर तो आंसर ही नहीं है आपका. फर्स्ट इज आल्सो ट्रू आई गेस. सेकंड इज आल्सो ट्रू एंड देन द म्यूकस इज आल्सो हेल्पिंग इन द फर्स्ट दैट इज एक्सप्लेनिंग इन द फर्स्ट स्टेटमेंट सो द आंसर शुड बी ए. बट यू स्टिल चेक इट तुषार इफ इट इज बल्बो यूरेथ्रा. चेक करके बताऊंगा मैं. हां मेरे को बताना ये ठीक है. कौन सा ग्लैंड होता है व्हिच डिक्रीजेस द नंबर ऑफ द गैमेट्स मेल गैमेट्स डैमेज ड्यूरिंग इजैकुलेशन. ठीक है ओके मैम. ठीक है. थैंक यू सो मच. वील कंटिन्यू दिस बट आफ्टर द डिस्क्रिप्शन ऑफ द फोर्थ चैप्टर. ठीक है सो टिल देन ओके गुड बाय. थैंक यू सो मच. गॉड ब्लेस यू ऑल. हैव अ ग्रेट डे. गुड बाय.